अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी होम रेमेडी लाई हूँ जो कि गले में दर्द, आवाज़ का बैठ जाना या ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है। ये रेमेडी मैं काफ़ी अरसे से यूज़ करती आ रही हूँ। इसमें हम सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स ही यूज़ करेंगे। चलिए मैं आपको इंग्रेडिएंट्स के बारे में डिटेल बताऊँ। सबसे पहले हम एक सॉस पैन लेंगे जिसमें हम कहवा बनाएंगे ये। और एक हम लोगों को चाहिए एक भरा हुआ कप पानी का और 1 टीस्पून भर के साबित खुश्क धनिया और 1 टीस्पून ही हम लेंगे शहद का। शहद आप कोई भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। यहाँ पे मैं मरहबा का यूज़ करूँगी क्योंकि मेरे पास ये अवेलेबल था। व्यूवर्स, यूट्यूब पे ये मेरी पहली किसी भी चीज़ की रेसिपी की पहली वीडियो है। इसको लाइक और शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। आजकल जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है और गला ख़राब होने का इशू सबसे ज़्यादा इसी सीज़न में होता है। स्मोक के सीज़न में ये कहवा अगर बना के पिया जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त रहता है। चलिए अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आग जलाएंगे चूल्हे की और हम फ्लेम रखेंगे मीडियम टू हाई। उसमें हम पानी ऐड करेंगे, 1 कप भर के ऐड करेंगे सॉस पैन में। पानी ऐड करने के बाद हम पानी में छोटे छोटे बबल्स आने का वेट करेंगे। जब हल्का सा पानी गर्म होना स्टार्ट होगा तो हम सबसे पहला इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करेंगे। पानी में जैसे ही हल्के हल्के से बबल्स आएंगे मैं इसमें चीज़ें और ऐड करना स्टार्ट कर दूँगी। यहाँ पे पानी में हल्के हल्के से बबल्स आना स्टार्ट हो गए थे तो मैंने इसमें 1 टीस्पून भर के खुश्क धनिए का डाल दिया है और इसका मज़ीद बॉयल आने का वेट करूँगी। और इसको हम तब तक बॉयल आने देंगे, अच्छी तरह से बॉयल देंगे जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए। ये आप फ्लैश में देख सकते हैं कि पानी में हल्के हल्के बबल आ रहे हैं। यहाँ देखिए कितना खूबसूरत सा कलर निकल आया है हमारे कहवे का। अब हम इसका वेट करते हैं कि कब ये अपने हाफ पे पहुँचे। जैसे ही ये 1 कप से हाफ कप तक पहुँचेगा हम इसे छलनी से छान के मग में निकाल लेंगे। यहाँ पानी अब काफ़ी हद तक कम हो चुका है। पानी को हाफ होने में तकरीबन 5 से 7 मिनट लगते हैं, हार्डली ही 7 मिनट लगते हैं, इससे कम ही टाइम लगता है। अब इसे हम छलनी से छान लेंगे। देखिए कलर कितना खूबसूरत आया है और इसकी खुशबू भी उतनी ही ज़बरदस्त है। अब हम इसको छान के इसमें हनी ऐड करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि फुल कप से ये हाफ कप तक रह गया है। अब मैं मरहबा की हनी यूज़ करूँगी। ये हनी भी काफ़ी ज़बरदस्त होती है, इसका टेस्ट काफ़ी बेहतर होता है। इसमें हमने 1 टीस्पून भर के हनी का डाल दिया और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें हमारा कहवा पीने के लिए बिल्कुल रेडी है। बहुत ज़बरदस्त सा खुशबूदार कहवा तैयार है। आपके गले को ये बहुत आराम देगा, आपकी खुश्क खांसी को भी ये काफ़ी हद तक आराम देगा। जिन लोगों की आवाज़ बैठ जाती है उनके लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। दुआओं में याद रखिएगा।